अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं आलू पुलाव। बहुत ही मज़ेदार टेस्टफुल बनने वाले हैं आज। तो सबसे पहले हमने डाल लिया है ऑयल। इसमें डालेंगे प्याज, तो फ्रेंड्स बहुत ही मज़ेदार पुलाव बनने वाला है आज हमारा। प्याज को हमने ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना, लाइट ब्राउन रखना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे 2 अदद बड़ी इलायची, जिससे हमारे पुलाव की खुशबू बहुत ही मज़ेदार। तो फ्रेंड्स, हमारे प्याज ब्राउन होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे प्याज जो है ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे कूटी हुई हरी मिर्च, लहसुन और अदरक। इसको करेंगे हम अच्छे से मिक्स। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर 2 अदद। बहुत ही मज़ेदार हमारा पुलाव तैयार होने वाला है आज। बहुत ही मज़ेदार मौसम है आज, हल्की हल्की बारिश हो रही है। तो मौसम के हिसाब से पुलाव बहुत ही मज़ेदार तैयार हो रहा है हमारा। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच लाल मिर्च, 2 चम्मच धनिया कुटा हुआ, आधा चम्मच ज़ीरा कुटा हुआ, हल्दी 1/4 चम्मच, काली मिर्च आधा चम्मच कुटी हुई, और नमक हम इसमें ऐड करेंगे 3 चम्मच। आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो फ्रेंड, यहाँ पे हमने इसकी अच्छे से बुनाई करनी है। बुनाई में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी। जितनी अच्छी आप इसकी बुनाई करेंगे उतना ही मज़ेदार टेस्टफुल हमारा पुलाव तैयार होगा।
हमने यहाँ पे बुनाई में किसी किस्म की कोई कसर नहीं छोड़नी। तो फ्रेंड्स हमारा मसाला जो है बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू, दो से तीन अदद आलू, यहाँ पे हमने इसकी अच्छे से बुनाई करनी है। और ये मैंने 2 अदद छोटी इलायची ऐड कर रहा हूँ इसमें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने बुनाई में किसी किस्म की कोई कंजूसी नहीं करनी। तो फ्रेंड्स मैं अब इसमें ऐड कर रहा हूँ पानी। ये मेरे चावल हैं 3 गिलास, तो पानी इसमें ऐड करेंगे अब 3.5 गिलास, क्योंकि मैंने चावल पहले से भिगो के रखे हुए हैं। गरम मसाला 1 चम्मच, तीन अदद हरी मिर्च, और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। पानी को बॉयल होने देंगे अच्छे से। तो फ्रेंड्स हमारा पानी जो है ना वो बॉयल हो चुका है। तो फ्रेंड यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे चावल, जो मैंने पहले भिगो के रखे हुए थे 3 गिलास। तो फ्रेंड यहाँ पे चावलों को हिलाने से आपने परहेज़ करना है, ज़्यादा चम्मच नहीं चलाना यहाँ पे। बहुत एहतियात से आपने यहाँ पे चम्मच को हिलाना है।
तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे हमारा पानी खुश्क हो चुका है, तकरीबन हल्का हल्का पानी है इसमें। अब हम इसको दम लगा देंगे तकरीबन 15 मिनट के लिए। और अपने फ्लेम को कर देना है अपने स्लो। तो फ्रेंड्स 15 मिनट हो चुके हैं, तो देखते हैं फ्रेंड्स। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है इसमें से। बहुत ही मज़ेदार टेस्टफुल हमारा पुलाव तैयार है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। तो फ्रेंड्स मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़।